गुड मॉर्निंग दोस्तों, बिटू बाइक सर्विस सेंटर में स्वागत है। और आज मेरा शॉप में एक ग्लैमर एक बाइक आया हुआ है और ये बाइक स्टार्ट नहीं हो पा रहा है और इंजन से खटखट खटखट साउंड आ रहा है। और अभी गाड़ी क्या हो रहा है पता नहीं है। और अभी गाड़ी फाइनली अभी खोलना है गाड़ी। और मैंने 2-3 किक लगाने के बाद में मैंने देखा इंजन में थोड़ा साउंड आ रहा है खटखट खटखट करके, और गाड़ी स्टार्ट हाल हाल में स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। और फाइनली अभी गाड़ी पूरा हाफ इंजन तक मैं खोलने वाला हूँ और हाफ इंजन में कुछ प्रॉब्लम हुआ है, आप लोग देख सकता है वीडियो। और मैंने अभी गाड़ी आप लोग के पास में शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों ये हीरो ग्लैमर है, आप लोग देख पा रहे हैं। और मैंने 2-3 किक लगाने के बाद में गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। पेट्रोल भी आ रहा है, करंट भी आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में। और इसमें प्रॉब्लम इसमें हेड में और ब्लॉक में कुछ खटखट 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 करके साउंड आ रहा है इसमें। और मैं अभी किक मार रहा हूँ, आप लोग का साउंड सुन सकता है, इसमें खटखट खटखट करके साउंड आ रहा है। ये खटखट खटखट करके साउंड आ रहा है, आप लोग सुन सकता है इसका आवाज़। खटखट खटखट करके साउंड आ रहा है। इसका रोकार किरण का पूरा टाइमिंग से पूरा ख़राब हो चुका है, उसका वजह से ऐसा हुआ है गाड़ी। और गाड़ी में तो कंप्रेसर है अभी। फ़िलहाल अभी मैं हेड सभी अभी बाहर करने वाला हूँ और अभी गाड़ी खोलने वाला हूँ। आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। ये हीरो ग्लैमर है और गाड़ी फाइनली में क्या प्रॉब्लम हुआ है क्या नहीं है अच्छा से मैं चेक करके क्या पार्ट लगाना है वो डाल के मैं अच्छा से गाड़ी स्टार्ट करके कस्टमर को हाथ को देना है। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। ये हीरो ग्लैमर है, आप लोग देख सकते हैं। मेरा शॉप में कल ही आया हुआ है, रात को आया हुआ है। रात में मैंने 2-3 किक लगाया, मैंने बोला इंजन में कुछ प्रॉब्लम हुआ है, खटखट करके साउंड आ रहा है, गाड़ी इंजन खोलना पड़ेगा, ऐसा कस्टमर को बोल दिया। और कस्टमर गाड़ी छोड़ के मेरा पास चला गया घर और आज आने वाला है कस्टमर। अभी फाइनली मैं गाड़ी खोलने वाला हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने हाफ इंजन मैंने खोल दिया गाड़ी का और इसका जो भी प्रॉब्लम आया हुआ है आप लोग देख सकते हैं। इसका सिलेंडर ब्लॉक से पूरा ऑयल आ रहा है इसमें और ये सिलेंडर ब्लॉक बोर करना है। ये 25 किया है लगता है मुझे, इसमें 25 लिखा हुआ है पिस्टन में। और इसका टाइमिंग चेन टाइमिंग पैड बदलना पड़ेगा। और खटखट का जो साउंड आ रहा था वो टाइमिंग रॉन्ग हो गया है और इसका भेल वगैरह सभी बैन हो चुका है। और आप लोग देख सकते हैं इसमें एक दाग आया हुआ है, ये आप लोग देख पा रहे हैं, ये मेरा उंगली का निशान में इसमें एक दाग आया हुआ है। ये भेल इसमें टच हो गया और टाइमिंग इसका रॉन्ग हो गया और रॉन्ग होने का कारण से ऐसा हुआ है। और इसका रोकार क्रैंकशाफ्ट सभी बदलना पड़ेगा। और ये ब्लॉक है, अभी बहुत ब्लॉक बाहर निकालना है और इसका टाइमिंग चेन टाइमिंग पैड और ब्लॉक बोरिंग कराना है। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। और इधर आप लोग देख पा रहे हैं ये मैंने हेड मैंने निकाल दिया। और आप लोग ये साइड में आप लोग देख पा रहे हैं इसमें टच हुआ है वेल्व, ये बड़ा वाला वो कार्बोरेटर का साइड का वो वेल्व पूरा टच हो गया है इसमें। और ये वेल्व टच होने का कारण से गाड़ी खटखट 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 साउंड आ रहा है इसमें। और इसका अभी पूरा काम करना है गाड़ी में। वेल्व वेल्सिल रोकार क्रैंकशाफ्ट सभी बदलना है, इसमें लगा हुआ है, ये क्रैंकशाफ्ट है इसमें और रोकार भी दोनों साइड में है। दुकान मैंने पूरा प्रोसेस अभी खोल रहा हूँ, आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने हेड से मैंने रोकार क्रैंकशाफ्ट वेल्व सभी मैंने निकाल दिया, आप लोग देख पा रहे हैं ये हेड है गाड़ी का। और इसका रोकार भी पूरा प्ले हो चुका है, आप लोग देख पा रहे हैं ये प्ले हो चुका है बियरिंग। ये रोकार भी नया लेना है और क्रैंकशाफ्ट भी बियरिंग पूरा लूज हो चुका है, एक क्रैंकशाफ्ट भी नया लेना है। और इसमें ये दोनों वेल्व बैन हो चुका है, उसी का कारण से खटखट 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 साउंड आ रहा है। और वेल्सिल इसमें लगा हुआ है, इसमें दोनों वेल्सिल लगा हुआ है, आप लोग देख पा रहे हैं इसमें। ये वेल्सिल भी निकालना है, अभी निकाल रहा है मेरा लड़का। और इसमें सभी काम अच्छा से करना है, अभी पार्ट पूरा लेके आना और ब्लॉक भी बोरिंग कराना है, इसमें लगा हुआ है ब्लॉक। और टाइमिंग चेन भी चेंज करना है, आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। और अभी फाइनली मैं मार्केट जा रहा हूँ सभी का काम करने के लिए और पार्ट लेने के लिए। और ये वीडियो आप लोगों के पास बहुत जल्दी मिल जाएगा, आप लोग मेरा वीडियो में जुड़ा रहिए। और अभी तक मेरा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मेरा वीडियो आप लोग शेयर कीजिए। थैंक यू। दोस्तों मैंने ब्लॉक पिस्टन मैंने बिठा दिया, ये हीरो ग्लैमर है। और अभी इसमें टाइमिंग चेन और इसका हेड वगैरह सभी अभी बिठाना है। मैंने कल बोर करा के मैंने इसमें बैठा दिया
आप लोग देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से मैंने साफ़ सफाई कर लिया। और अभी हेड बिठाना है। मैंने ग्राइंडिंग कर लिया और वेल्व दोनों नया वेल्व सील और रोकर और क्रेम सब इसका ख़राब हो गया था। ये ग्लैमर का वो आवाज़ कर रहा था, उसी का कारण से मैंने खोल दिया। और अभी फाइनली अभी सभी नया पार्ट मैंने हेड में मैंने फिट कर दिया। आप लोग देख पा रहे हैं मैंने हेड मैंने अच्छी तरीके से मैंने फिट कर दिया। इसमें नया क्रेम साफ मैंने डाल दिया और दोनों वेल्व मैंने डाल दिया और रोकर दोनों साइड में मैंने डाल दिया और वेल्व सील भी मैंने डाल दिया। और हेड का काम मेरा कंप्लीट हो चुका है। और अभी फाइनली काम बचा हुआ है मेरा, अभी हेड फिट करना है और टाइमिंग चेन अंदर लेना है। और गाड़ी और भी दूसरा काम है, वो बाहर का काम है, इंजन का काम नहीं है। इंजन का जितना काम था मैंने बोर करा के मैंने सभी लेके आया। और कल रात को मैंने ब्लॉक पिस्टन मैंने बैठा दिया था और कल शाम हो गया था और उसी का कारण से मैंने हेड नहीं बैठा पाया। और आज मैंने हेड बिठा के गाड़ी स्टार्ट करना है। और टाइमिंग चेन भी बहुत लंबा है इसका। मैंने नया टाइमिंग चेन ले लिया, टोरन का ले लिया मैंने, ये आप लोग देख पा रहे हैं। इसी को मैं इंस्टॉल करने के लिए जा रहा हूँ। और उसमें पैकिंग आएगा, एनामोन अट्ठा थोड़ा इसमें आएगा, पैक करके इंजन अभी क्लोज करना है। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। अभी मैं इसमें हेड अभी फिट करने के लिए जा रहा हूँ, इसमें टाइमिंग चेन अंदर लेके। दोस्तों मैंने नया टाइमिंग चेन मैंने अंदर ले लिया और अभी इसमें पैकिंग आएगा एक, मैंने काले की इसमें एक पैकिंग डाल दिया ब्लॉक का अभी। और इसमें एक पैकिंग आएगा और इसमें एक गाइड आएगा एक, और अभी फिट करना है। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने हेड मैंने अंदर ले रहा हूँ, आप लोग देख पा रहे हैं। मैंने हेड अभी अच्छी तरीके से मैंने बिठा दिया और अभी इसमें 12 नंबर का वॉशर का साथ 4 बोल्ट आएगा। 4 बोल्ट अच्छी तरीके से क्रॉस करके आप लोग टाइट करना। और इसमें 2 बोल्ट आएगा 8 नंबर का, ये भी इसमें लगाना है। और मैं अभी सभी नट बोल्ट अभी टाइट फिटिंग कर रहा हूँ और बाद में मैं टाइमिंग फिट करता हूँ। और आप लोगों को बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा मेरा यूट्यूब चैनल में। और ब्लॉक पिस्टन में कैसा बिठाता हूँ, कैसा रिंग रखता हूँ, वो सभी का वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। उसमें बहुत सारा वीडियो है उसमें। मैं सुपर स्प्लेंडर का ब्लॉक पिस्टन रिंग में कैसा बैठाता हूँ, स्प्लेंडर प्लस का मैं कैसा बैठाता हूँ, सभी गाड़ी का अलग अलग सिस्टम करके मैंने वीडियो डाला हुआ है। और उसमें आप लोगों को बहुत सारा मिल जाएगा और आप लोग दे सकते हैं उसमें। और अभी इसमें 12 नंबर का बोल्ट आएगा वॉशर का साथ। अभी सभी नाट अभी फाइनली मैं टाइट करने वाला हूं। और इसमें दोनों 8 नंबर का बोल्ट आएगा। और जिस भाई लोग मैकेनिक कर रहे हैं, जिस भाई लोग सीख रहे हैं, उसी भाई लोग अच्छा से गौर से देखिए और थोड़ा दिमाग लगा के आप लोग काम कीजिए, नहीं तो गाड़ी पूरा इधर उधर से उलट पलट हो सकता है और मोबिल भी बहुत सारा लीकेज भी हो सकता है। आप लोग सावधान से आप लोग काम कीजिए। मैंने कितना अच्छा तरीक़े से मैंने साफ़ सफाई करके मैंने कितना पैकिंग मैंने दोनों पैकिंग डाल के मैंने अच्छी तरीके से मैंने काम कर रहा हूँ। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने 12 नंबर का बोल्ट मैंने वॉशर का साथ मैंने अच्छी तरीके से मैंने टाइट फिट कर दिया और 8 नंबर का भी मैंने दोनों फिट कर दिया। अभी जस्ट अभी इसमें काम बचा हुआ है, अभी टाइमिंग सेट करना है। और टाइमिंग में कैसा रखता हूँ आप लोग दे सकता है। और टाइमिंग चेन मैंने नया डाल दिया और अभी टाइमिंग अच्छी तरीके से मिलाना है और नहीं तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाएगा। आप लोग जुड़ा रहिए, मैं अभी टाइमिंग सेट करने के लिए जा रहा हूँ। अभी इसमें एक गरारी आएगा टाइमिंग का और इसमें दोनों 8 नंबर का बोल्ट आएगा इसमें। और ये फ्री रहना चाहिए। मैंने दोनों रोकर और ये कैमशॉफ्ट मैंने नया डाल दिया और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी अच्छा फ्री से घूम पा रहा है। अभी टाइमिंग सेट करना है, आप लोग जुड़ा रहिए। दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं ये इसमें टी लिखा हुआ है, मैंने टी में मार्क किया है। और मार्किंग का साथ में इधर आप लोग देख पा रहे हैं ये डॉट है और ये डॉट मैंने इसी मार्किंग किया है, इसी के साथ मैंने आमने सामने रखा। और इधर मेरा टी है, टी का मतलब मेरा पिस्टन टॉप में है, ये ब्लॉक पिस्टन अभी टॉप में है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और अभी
गाड़ी एक ही चांस में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा। और मैंने अच्छी तरीक़े से टाइमिंग मैंने सेट कर दिया। आप लोग दे सकते हैं, आप लोग दोबारा आप लोग दे सकते हैं। कोई मैकेनिक टाइमिंग गलती कर देता है और 1 पॉइंट रॉन्ग होने से गाड़ी वेल्व वगैरह सभी टूट सकता है। और ऐसा गलती आप लोग नहीं करना। आप लोग मेरा वीडियो देख के आप लोग कम करना। आप लोग दे सकता है मैंने कितना अच्छी तरीके से टाइमिंग मिला दिया। ये जो आप लोग देख पा रहे हैं इस पॉकेट में एक डॉट जैसा है, ये डॉट ये मार्किंग का काट में ऐसे मिलाया। और इधर मेरा पिस्टन अभी टॉप में है, आप लोग देख पा रहे हैं इसमें टी लिखा है मैग्नेट में, ये टी मेरा ऊपर है। इधर मेरा पिस्टन अभी टॉप में है। मेरा टाइमिंग अच्छी तरीके से टाइमिंग हो चुका है और टाइमिंग का कोई इशू नहीं है। अभी टाइमिंग हो गया और अभी इसमें दोनों नाट आएगा 8 नंबर का छोटा अभी फिट कर रहा हूँ। आप लोग जुड़े रहिए। दोस्तों मैंने जितना पार्ट वगैरह हाफ इंजन खोला था सभी रेडी कर दिया और गाड़ी अभी स्टार्ट है। मैं चला के आया गाड़ी और गाड़ी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग साउंड सुन सकता है, पूरा अच्छा क्वालिटी साउंड आया हुआ है गाड़ी में और साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहले तो जर करके साउंड आ रहा था, टाइमिंग चेन का भी आवाज़ आ रहा था, रॉकर क्रैंकशाफ्ट सभी मैंने बदल दिया। अभी साउंड कुछ भी साउंड नहीं है और गाड़ी अभी फाइनली रेडी हो चुका है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अभी कस्टमर भाई को हैंड ओवर करना है। आप लोग दे सकते हैं मैंने हाफ इंजन रेडी किया है और कुछ प्रॉब्लम नहीं है और गाड़ी एक ही सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो पा रहा है। जिस भाई लोगों का पास ऐसा गाड़ी धुआं दे रही है, वाइट स्मोक आ रहा है, गाड़ी कुछ प्रॉब्लम है तो आप लोग मेरा शॉप में ला सकते हैं मेरा वीडियो देख के। और मेरा यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए। मेरा फेसबुक में भी पेज है, फेसबुक का भी उसमें भी आप लोगों को बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा। और गाड़ी कुछ भी धुआं वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है उसमें और अभी अच्छा तरीके से गाड़ी रेस्ट ले पा रहा है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है और मैंने अच्छा तरीके से काम कर दिया। थैंक यू।